सिगरेट की जरा सी हुई रोशनी में देख सोए हुए चराग का चहरा उदास है ऐसा कोई तो था जिसे फूलों से प्यार था जो मर गया तो बाग का चहरा उदास है कोयल की रसीली धुन नदी के खनकता तन सब तेरी जबां समझी सब तेरा बया जाना जब रात ने लीक अंगडाई है एक और तमाशा कुद्रत का एक और मेरी दानाई है बेवोश नहीं कह सकता खुद को पर ये भी इशारे ठीक नहीं इस घर के चराग अब बुझते हैं या जाती हुई भी नहीं बहुत शुक्रिया जमजम राम निगी साहर सर साथ सर आप सभी को आदा और जमजम सर के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि मैंने आज तक ऐसा संचालंग इस वे में नहीं देखा कि इनके हां हमारे अक्सर क्या होता कि छोटा शायर या नया शायर पहले पढ़वा दिया आता है और जमजम सर के लिए तरतीव ऐसी होती कुछ समझ ही नहीं आता है कि कौन कैसा शायर है खेर आज तो सब ने बहुत अच्छा पढ़ा मैं सबसे चोटा तलबेल मूँ हूँ तो अब आप की जमेदारी मुझे जहल लीजे एक कता देखें कि उसकी चाहत के सबब हम भी कई बार उठे जैसे मुझेफ के इशारे पे खतावार उठे उसकी चाहत के सबब हम भी कई बार उठे जैसे मुझेफ के इशारे पे खतावार उठे जिन्दगी लेके अजाबों की तरफ आई है जिन्दगी लेके अजाबों की तरफ आई है हम यू लड़ते हैं कि इस जंग का मेयार उठे हम यू लड़ते हैं कि इस जंग का मेयार उठे एक गजल का मतला देखें कि उजड़े हुए दिमाग का चेहरा उदास है उजड़े हुए दमाग का चेहरा उदास है सहरा के हर सुराग का चेहरा उदास है सिगरेट की जरा सी हुई रोशनी में देख सिगरेट की जरा सी हुई रोशनी में देख सोए हुए चराक का चहरा उदास है महभूब और जहान के जखमों में जंग है महभूब और जहान के जखमों में जंग है इस सानिहां से दाग का चहरा उदास है इस सानिहां से दाग का चहरा उदास है और ऐसा कोई तो था जिसे फूलों से प्यार था जो मर गया तो बाग का चेहरा उदास है और अपनी तरह से सब ने उसे क्या न कुछ कहा अपनी तरह से सब ने उसे क्या न कुछ कहा कुछ लजजते मैं खुरी कुछ आओ फुगां जाना उस बजन से उठने पर क्या खुमा जाना कुछ लजजते मैं खुरी कुछ आओ फुगां जाना उस बजम से उठने पर क्या क्या न गुमा जाना दर्वेश जरा बचियो उल्फत के हैं पेचो खम और दर्वेश जरा बचियो उल्फत के हैं पेचो खम और दु दु किस की तबज्जो मेん आइ अबर्रवा फिरता तू किस की तू नहीं टू किसकी तवज्छह में आइ अबर्रवा फिरता हमसे भी बड़ा कोई याक्षिनद हाँ जाना और शुक्रिए तकलीख खुदा तेरी सो जोड़ini तो सितम तेरे तकलीख खुदा तेरी सो जोरु सितम तेरे शैतान को इंसा ने दोजख में नहाँ जाना कोयल की खानक कोयल की घसीली दुन नदी का खनक तातन मतला देखें कि मुमिन से जमी लेकर तेजस ने गजल कह दी मुमिन से जमी लेकर तेजस ने गजल कह दी जिस पर हैं फिराक अब तक कुछ रक्स कुना जाना ठीक है मैं एकार गजल के लिए कह रहे हैं बाई ओएस भाई ने मतलब हमें हमारा अंगा एक करार हुआ है चाहे के साथ तो इस करार में मेरा फर्ज बनता है कि मैं सुनाओं और अपना हक अदा करूं जिस के लिए कह रहे हैं ये एक गजल देखें उसी बहर के असपास की और फिर उसके बाद जो भाई कह रहे हैं कि सब्जख्म पुराने ताजा हैं जब रात निली अंग्राई है सब्जख्म पुराने ताजा हैं बेहोश नहीं कह सकता खुद को पर ये भी इशारे ठीक नहीं इस घर के चराग अब बुचते हैं या जाती हुई बीनाई है साकी की निगाहों के आगे साकी की निगाहों के आगे रिंदों की बसारत क्या कहिए जिस सिंत नजर फर जाए है मधोश गटा लहराई है रुदाद हमारी सुनने को तारों की कतारे बैठी हैं धरती के सुलकते दीरानों में जाम बकफ तनहाई हैं हम अपनी तरह से क्या जीते तकदीर के हाथो बेबस हैं इमकान बहरा क्या चुनते पहरे ही सजा जपाई है अब सुना ज़ते हैं उनका पुरा अबदत है और वैस बाई का हुक्म है नदी के पास बैठे हैं शबे सिया है नदी के पास बैठे हैं इस शबे सिया है नदी के पास बैठे हैं किसी की याद में तनहा उदास बैठे हैं किसी की याद में तनहा उदास गुजर रहे हैं मनाजिर नजर के आगे से गुजर रहे हैं मनाजिर नजर के आगे से सभी से छुपते हुए बद हवास बैठे हैं ये जगे सितारों की महफिल उजडने वाली है इधर पहिन के अंधेरे लिबास बैठे हैं हमारे बाद उसे कौन है जो सुनता हो फरेब खा के भी हम उसके पास बैठे हैं और यही मकाम था आखिर में इश्ड़ वालों का गमों से दूर कहीं गमशनास बैठे हैं यह नसलें हवस पर गुजारा करेंगी इन्हें बेरुखी पर समारा गया है तो यह गजल का शेर है यह है शुक्रिया